राम राम भाई सबने। आज शाम का टाइम है भाई, फार्म पे होगा तो थोड़ा आने में लेट। पापा ने साफ़ सफाई कर दिया था भाई, फटाफट से धार निकाल के कैनों में दूध भर दिया भाई। कैनों में दूध भर के अब फटाफट से मेरा एक ही काम रहता है, कैनों में दूध भर के दाना डालने का काम रहता है भाई। पशुओं को, सारे पशुओं को दाना निकाल के दाना खिला दिया भाई। दाने में चूनी फुनी सब रहता है, पिताजी करके जाते हैं। अपने को बस दाना डालना, दूध निकालना, दूध भरना रहता है भाई। लास्ट काम बचा हुआ भाई, हिसाब लिख देना। सारे कस्टमरों का हिसाब हो जाता है भाई, महीना टू महीना हिसाब करना पड़ता है भाई। राम राम भाई सारे ने।